नमस्कार दोस्तों, ब्लाइंड टेक राज यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन की बेल ऑल पर सेट कर लीजिए था जो हमारी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। और हाँ, आपका कोई सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर पूछ लीजिए। धन्यवाद दोस्तों। नमस्कार दोस्तों, ब्लाइंड टेक राज यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। मैं आपका दोस्त राजकरण सिंह। तो दोस्तों, आज मैं वीडियो बनाने वाला हूं कि आप अपने नाम की रिंगटोन कैसे क्रिएट कर सकते हो। हाँ दोस्तों, आप अपने नाम की रिंगटोन कैसे क्रिएट कर सकते हो। दोस्तों, ये मैंने कोई वेबसाइट आपको नहीं बताई, ये मैंने प्ले स्टोर की ऐप से ही किया है। तो दोस्तों, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन की बेल ऑल पर सेट कर लीजिए ताकि हमारी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो आपका कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। तो दोस्तों, आप हमारा व्हाट्सएप चैनल और टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना चाहते हो तो चैनल के अबाउट सेक्शन में से आप ज्वाइन कर सकते हो। आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ना चाहते हो तो इसका भी लिंक हमने चैनल के अबाउट पेज में रखा हुआ है, तो आप ज्वाइन कर सकते हो। तो दोस्तों, मैं समय ना वेस्ट करते हुए वीडियो को शुरू करता हूँ। तो दोस्तों, मैं ऐप को ओपन करता हूँ। Airtel Smart Voice 5 Meet Voice Star Maker Meet Plus Airtel My Search More Page 2 Search My Name Ringtone। यह है दोस्तों माय नेम रिंगटोन। इसका लिंक आपको हमारे टेलीग्राम चैनल और व्हाट्सएप चैनल में मिल जाएगा। तो दोस्तों, आपको शोर की आवाज़ आ रही होगी। हमारे घर में थोड़ा सा शोर है तो इसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ। तो दोस्तों, मैं ऐप को ओपन करता हूँ, डबल टैप करता हूँ इस पर। My Name Ringtone। माय नेम रिंगटोन इसकी हेडिंग My है। Name Ringtone 601 Close Open Close। दोस्तों, ये थोड़ी सी ऐड आ जाती है। My Unified App Icon Steps to Add a 52। दोस्तों, ये ऐड है तो इसको आप रहने दीजिए। Sign up now. Sign up. Add My Name Ringtone। Add Choices Icon। आप लेफ्ट टू राइट स्वाइप करोगे तो आपको पहला ऑप्शन मिलेगा My Name Ringtone। माय नेम रिंगटोन। आपको ये ऑप्शन मिलेगा माय नेम रिंगटोन। तो उसके आगे स्वाइप करता हूँ। Ringtone Maker रिंगटोन मेकर Created Ringtones। क्रिएटेड रिंगटोन्स। Ring My Name Ring Create Settings। उसके आगे आपको सेटिंग मिल जाएगी। Created Ringtones क्रिएटेड रिंगटोन्स Settings। और उसके आगे सेटिंग्स। तो सेटिंग में इतना कुछ नहीं है, लेकिन मैं आपको फिर भी दिखा देता हूँ। My Name Ring Settings Feedback and Suggestion। आप अपना फीडबैक दे सकते हो, Rate us। राइटिंग दे सकते हो। Share। आप यहाँ से ऐप को शेयर कर सकते हो। Privacy Policy। आप इनकी ऐप की प्राइवेसी पॉलिसी देख सकते हो। More Apps। जो ये ऐप के डेवलपर्स हैं, आप उन्होंने जितने भी ऐप बनाए होंगे आप यहाँ से देख सकते हो। Add Detected। ये दोस्तों आगे Back। नहीं है। My Create Ring My Name Ringtone। माय नेम रिंगटोन। तो हम इस पर डबल टैप करता हूँ। My Name Ringtone। My Name Ringtone Hi। ये आपको पूछ रहा है कि मतलब आप इसको कैसे बुलाना चाहते हो। हाय राजकरण, प्लीज पिक अप द कॉल। कैसे मतलब बोलना चाहिए, हेलो राजकरण। आप ऑप्शन देख सकते हो। Add Prefix Hi। Add Prefix। ऐड प्रीफिक्स, तो इस पर डबल टैप करता हूँ, आपको सभी ऑप्शन मिल Select जाएंगे। Select Detected Text Plus None। नन, आप कुछ भी नहीं बुलाना चाहते। Hi। हाय, Hey। हे, Hello। हेलो, Mr। मिस्टर, Miss। Sir। Madam। Dear। Prince। Princess। Doctor। Excuse me। इसमें इतने ही तो। Prince। Dear Matt। Sir। Miss। Hello। Hey। None। Detected Icon Add Text Plus
आप क्या Showing items 1 to 16 of 17. आप क्या बुलाना चाहते हो, आप यहाँ पर Add cancel. लिख सकते हो। Text. ये है Showing editing. Text. एडिट बॉक्स, तो आप लिख सकते हो। Okay. आप लिखकर ओके कर दीजिए तो ये आपका लिखा जाएगा। Cancel. Enter please add postfix blank. Add please enter your add prefix. Hi. Add. एड प्रीफिक्स, Select none. Hi. Hey. Hello. Mr. Miss. Mr. चलो दोस्तों मैं मिस्टर कर लेता हूँ। My name. Enter your name. एंटर योर नेम, Showing English. India. QWERTY. आप यहाँ पर अपना नाम डालोगे। D. C. G. H. T. If keyboard. R. R. Shift. A. A. P. O. K. K. सॉरी दोस्तों, Delete. Delete. J. J. K. K. A. E. R. R. A. A. Delete. M. N. N. इतना लिख लेते। Language. Add. Please. Editing. Rajkaran. Enter your name. राजकरण, Please pick up the phone. आप क्या बुलाना चाहते हो, प्लीज पिक अप द फोन। Add. मैं आपको ये Select भी post दिखा pic. देता हूँ। Detected. Icon add. Text plus. आप यहाँ पर भी लिख सकते हो। None. Is calling. None. नन, आप कुछ भी नहीं बुलाना चाहते। Is calling. इज कॉलिंग, Please answer the phone. प्लीज आंसर द फोन। Your phone is ringing. ये फोन इज रिंगिंग, Your phone is ringing. Please answer the phone. ये फोन इज रिंगिंग, प्लीज आंसर द फोन। Please pick up the phone. Someone is calling you. Please receive your call. Please check your phone. Someone is calling. Your phone is ringing. Someone is waiting for you to pick up the phone. तो दोस्तों आप Back. अपने हिसाब My से name rings at blank. Add postfix. Please pick up the phone. मैं Add. चलो इसको So, चेंज कर none देता is called. Please, your phone is ringing. Please answer the phone. हूँ। ये रख लो। My name. Language. English. आप कौन सी लैंग्वेज में इनको बुलाना चाहते हो? हिंदी, मैं आपको लैंग्वेज Pop-up दिखा with- देता हूँ। Ticked. English. इंग्लिश, Hindi, हिंदी, Japanese. जापानीज, Canadian. कनेडियन, Chinese. चाइनीज, French. फ्रेंच, German. जर्मन, Italian. इटालियन। तो आप कौन सी भाषा में बुलाना चाहते हो? My name. Voice. English. मैं इंग्लिश रहने देता हूँ। लैंग्वेज, Voice. तो वॉइस आप मेल से बुलाना चाहते हो या फीमेल से? Not selected. Male. यहाँ पर नो सिलेक्टेड मेल, Selected. Female. सिलेक्टेड फीमेल, तो मैं मेल Not select- हूँ। आप अपने हिसाब से चूज कर सकते हो। Not voice repetition. वॉइस रेपिटेशन, Once. वंस, Voice volume. Once. तो मैं वंस पर डबल टैप करता हूँ। Pop-up window. Twice. ट्वाइस, Thrice. थ्राइस, तो आप किस पर रखना, मतलब आप वन पर रखोगे तो ये वन बार बोलेगा, राजकरण सिंह प्लीज पिक अप द कॉल। Twice. तो आप ट्वाइस पर रखोगे तो ये टू बार बोलेगा। Thrice. आप इस पर रखोगे तो ये थ्री बार बोलेगा। तो मैं इस पर ही रख लेता हूँ, थ्री बार ठीक है, तो मैं इस पर रख लेता हूँ। आप अपने हिसाब से सेट कर लीजिएगा। My voice volume. 87%. वॉइस वॉल्यूम तो इसको आप 100 कर 40. सकते हो। 14. 90. Voice volume. वॉइस वॉल्यूम 100%. 100%। Background music. बैकग्राउंड म्यूजिक, 15. तो इसको 100. Voice volume. 115. Background music. बैकग्राउंड म्यूजिक None. नन, आप यहाँ से बैकग्राउंड म्यूजिक लगा सकते हो। Background. None. तो मैं बैकग्राउंड म्यूजिक लगा लेता हूँ। Select back a date or a map. M-play. Background music. M-play. Buddy. Detecute. The flute. तो दोस्तों ये मैं फ्लूट लगा लेता हूँ। My name Rington. दोस्तों मैं आपको म्यूजिक प्ले करके नहीं दिखा सकता कॉपीराइट इशू के कारण। Background music volume. बैकग्राउंड म्यूजिक वॉल्यूम 100%. इसको 50 कर देते हैं। 50%. 50%. Background music. 45%. Background music volume. Volume. 50%. तो 50%. दोस्तों मैंने 50%. इसको Speech 50 rate. कर दिया है। स्पीच रेट 47%. 47%, इसको 50 कर देता हूँ। Speech pitch. 47%. 53%. चलो दोस्तों ये 53 है। Speech pitch. स्पीच पिच 47%. तो इसको आप
रहने दीजिए जितना भी है, तो मैं इसको भी इतना ही कर 40. देता हूँ। Play. तो आप यहाँ से इसको प्ले करके देख सकते हो। Say add. Say play. मैं आप प्ले करके आपको दिखाता हूँ। Mr. Rajkaran, your phone is ringing. Please answer the phone. Mr. Rajkaran, your phone is ringing. Please answer the phone. Mr. Rajkaran, your phone is ringing. Please answer the phone. ये दोस्तों इतनी है, तो ये अपनी रिंगटोन क्रिएट हो गई है। तो अब मैं आपको ये बताता हूँ कि ये सेव कैसे आप करोगे। Save. तो सिंपली मैं सेव पर डबल टैप करता हूँ। Prepare data. प्रिपेयर डेटा, Prepare data. Okay. File sa- Okay. File saved successfully. /storage /emulated /0 /ringtone /my name ringtone /name ringtone /Rajkaran _17019195117.mp3। तो दोस्तों ये माय नेम रिंगटोन फोल्डर आपका क्रिएट हो गया होगा, उसमें सेव हो जाएगी। तो ये आपको स्टोरेज मतलब फाइल मैनेजर में मिल जाएगी। Okay. तो मैं ओके पर डबल टैप करता हूँ। My name काफी ringtone टाइम से मुझे घर में अच्छा इंटीरियर करवाना था। मैंने तो दोस्तों इसमें ऐड आ गई थी, तो इसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ, मुझे रिकॉर्डिंग बंद करनी पड़ी। तो अब मैं आपको ये बताता हूँ कि जो ये रिंगटोन है ये आपको ऐप में भी मिल जाएगी। तो अब मैं आपको ये बताता हूँ। My name ringtone. माय नेम रिंगटोन, Add choices icon. My name ring created. Ringtones. आपको लेफ्ट टू राइट स्वाइप करते हुए ये 3 नंबर पर आपको मिल जाएगा Ring created. Ringtones. क्रिएटेड रिंगटोन्स। मैं इस पर डबल टैप करता हूँ। My name Rajkaran _17019195117.mp3। आप यहाँ से इसको प्ले करके देख सकते हो, मैं आपको दिखाता हूँ। My name selected. Select Mr. Rajkaran, your phone is ringing. Please answer the phone. Detected. Icon pause. Mr. तो मैंने इसको पॉज कर दिया है। My imdad. Rajkaran imdad. Silence one. Imdad. आपको ये ऑप्शन मिल रहा है, Pop-up window. इस पर डबल टैप करता हूँ। Share. Delete. आप यहाँ से रिंगटोन डिलीट कर सकते हो, Share. शेयर कर सकते हो, Rename file. रीनेम फाइल, आप इसका फाइल नेम चेंज कर सकते हो। Set as default ringtone. आप यहाँ से डिफॉल्ट रिंगटोन सेट कर सकते हो। Assign to contact. असाइन टू कॉन्टैक्ट, आप किसी भी कॉन्टैक्ट पर रिंगटोन को सेट कर सकते हो। तो Home. Home. दोस्तों अब मैं आपको फाइल मैनेजर में जाकर दिखा देता हूँ। Logo. Page 2. Page 1 of 2. Page 1 of 2. ये रिंगटोन सेव हुई है या नहीं। Page full. Sam. Google. Select at Google. File Bay. File Manager. Tech line. Use. Voice chain. Files. Files. Document. Recent. At name ringtone. Extra. Audio. 2. Favorites. Favorite. Extra. Audio. 2. Ringtone. Back. Download. Show now. Search. Read. Databases. Images. Video. Audio. What? तो दोस्तों मैंने ऑडियो पर डबल Audio. किया है। Today. SnapTube audio. Today. Rajkaran _1701919. है दोस्तों रिंगटोन। File 000. Shuffle Mr. off. Rajkaran, your phone is ringing. Please answer the phone. Pause. Mr. तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि Folder closed. Home. आपको ये वीडियो से कुछ ना कुछ सीखने के लिए जरूर मिला होगा। तो दोस्तों हमारे टेलीग्राम और व्हाट्सएप चैनल को ज्वाइन कीजिए। हमारे व्हाट्सएप समूह में आप ऐड हो सकते हो, चैनल के अबाउट सेक्शन में से आप ज्वाइन हो सकते हो। तो दोस्तों मैं मिलता हूँ आपको किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।